الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم بها وتزكيهم وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم صدق اللہ العظیم. بزرگان محترم اور عزیز دوستو, رمضان کا مبارک مہینہ ہے اور پہلا عشرہ اختتام کے قریب. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک کے آنے سے پہلے رمضان کے پہلے دوسرے تیسرے عشرے کی طرف خاص طور پر متوجہ فرمایا تھا اور یہ بتایا تھا کہ ہر عشرے کی اپنی الگ الگ خصوصیات ہیں. پہلا عشرہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق رحمت کا عشرہ, اور رحمت اللہ تعالیٰ کی وہ صفت ہے جس کا ظہور اللہ پاک اس دنیا میں بھی فرماتے ہیں اور کل قیامت کے دن بھی اس کا ظہور ہوگا. حدیث پاک میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رحمت پیدا کی اور پھر اس کے 100 حصے کیے, اور اس رحمت کا ایک حصہ اللہ نے اس دنیا میں اتارا, اور اس رحمت کو اللہ نے اپنی تمام مخلوقات میں تقسیم کیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسی رحمت کا نہ معلوم کتنا معمولی سا حصہ بھیڑیے کی خونخوار مادہ کے حصے میں بھی آیا, جس کی وجہ سے وہ جنگلی اور خونخوار جانور اپنے بچوں کی جنگل میں پرورش کر لیتی. یعنی بھیڑیے کی مادہ کو اپنے بچوں سے جو تعلق ہے, اور یہ خونخوار جانور اپنے بچوں کی پرورش کر رہا ہے, یہ اسی جذبہ رحمت کا حصہ ہے. تو اللہ نے رحمت کا ایک حصہ اس دنیا میں اتارا اور اسے تمام مخلوقات میں تقسیم کیا. آج ہم کسی کے لیے روتے ہیں, کسی کے لیے دل میں ہمدردی اور خیرخواہی کا جذبہ آتا ہے, کوئی ایسا واقعہ دیکھ لیتے ہیں جس کی وجہ سے ہم متاثر ہو جاتے ہیں, آواز بھر آتی ہے, آنکھوں میں پانی آ جاتا ہے, ہمدردی کے بول زبان سے نکلتے ہیں. یہ سب جذبہ رحمت کی وجہ سے, اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو اپنے نبی کے ذریعے سے پیغام دیا کہ ہر اچھے کام کا آغاز بسم اللہ سے کرنا چاہیے, کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. رحمان اور رحیم اللہ تعالیٰ کی رحمت کو ظاہر کرنے والے نام. رحمان اللہ تعالیٰ کی رحمت کا وہ حصہ جو اللہ اس دنیا میں لوگوں پر لٹاتا ہے اور اس دنیا میں لوگوں کو عطا کرتا ہے, اور رحیم اللہ تعالیٰ کی رحمت کا وہ حصہ جس کا آخرت میں ظہور ہوگا. حدیث پاک میں آتا ہے کہ کل قیامت کے دن رحمت کے 99 حصے جو اللہ پاک نے محفوظ رکھے ہیں اس کا ظہور فرمائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک واقعے کا ذکر کیا کہ بنی اسرائیل کا ایک شخص تھا, اللہ کی بارگاہ میں پیشی ہوئی اور اس کے لیے فیصلہ ہوا کہ اس کی بدعمالیوں کی وجہ سے اس کو جہنم میں ڈالا جائے. تو اس فیصلے کے بعد وہ سرپٹ جہنم کی طرف دوڑ کر کے جانے لگا. ایک دوسرے شخص کی پیشی ہوئی, اس کے لیے بھی یہی فیصلہ ہوا کہ اس نے دنیا میں ہمیں ناراض کیا ہے اور ہماری ناراضگی لے کر دنیا سے آیا ہے, تو اس کے لیے بھی جہنم کا فیصلہ ہے, اسے جہنم میں ڈالا جائے.
तो वो चलने लगा और दो चार कदम चलता रुक करके पलट करके अर्श इलाही की तरफ देखता। फरिश्तों को हैरत हुई कि फैसला दोनों के हक में एक जैसा है, लेकिन एक ऐसा है कि वो जहन्नम का फैसला होने के बाद जहन्नम की तरफ दौड़ करके जा रहा है, और एक के लिए जहन्नम का फैसला हुआ तो वो चल रहा है, दो चार कदम चलता है मुड़ करके अर्श इलाही की तरफ देखता है। फरिश्तों को हैरत हुई। अल्लाह पाक ने फरिश्तों की हैरत दूर करने के लिए हुक्म दिया कि दोनों को वापस लाओ। जब दोनों को वापस लाया गया तो दौड़ कर जाने वाले से पूछा गया कि जहन्नम कोई बहुत अच्छी जगह है क्या कि तुम्हारे लिए जब जहन्नम का फैसला हुआ तो दौड़ करके उसकी तरफ जा रहे? तो उसने जवाब दिया कि बारे इलाह, जहन्नम तो तेरा अजाब है, जन्नत तेरी रहमत है और जहन्नम तेरा अजाब है, लेकिन दुनिया में तेरी नाफरमानी की आज उसकी सजा ये मिल रही है कि मेरे लिए जहन्नम का फैसला हुआ। मैं ये सोच रहा था कि जिंदगी भर तो तेरी नाफरमानी की है, लेकिन आज तेरा फैसला मेरे लिए जहन्नम का है, तो इस फैसले को मैंने कबूल किया और तेरे इस फैसले पर अमल करने के लिए मैं दौड़ करके जहन्नम की तरफ जा रहा, वरना तो जहन्नम कोई अच्छी जगह नहीं है, वो तो तेरा अजाब है। दूसरे से पूछा कि तू जहन्नम के फैसले के बाद ये दौड़ करके गया, तू चल करके क्यों जा रहा था? तो वो कहने लगा कि मैं दुनिया में था, हमने तेरे मुतालिक ये सुना कि तूने रहमत पैदा की, उसके 100 हिस्से किए, एक हिस्सा रहमत का तूने दुनिया में उतारा जिसके असरात हमने दुनिया में देखे, 99 हिस्से रहमत के तूने अपने पास रखे, और हमारे नबी ने कहा था कि कल कयामत के दिन उसका जुहूर आप फरमाएंगे, तो मेरे हक में जहन्नम का फैसला हुआ तो मैं इंतजार कर रहा था कि कब आपकी रहमत को जोश आएगा और मेरे हक में आपका फैसला तब्दील हो जाएगा, इस आस और उम्मीद में बार बार मैं अर्श इलाही की तरफ मुड़ करके देख रहा था। अल्लाह पाक ने अपना फैसला तब्दील फरमाया। दोनों के इस जज्बे के पेशे नजर कि एक मेरी फरमा बरदारी में मेरे हुक्म की तामील में जहन्नम की तरफ भाग करके जा रहा था और दूसरा मेरी रहमत की आस और उम्मीद में रुक रुक करके मुड़ मुड़ करके मेरे अर्श की तरफ देख रहा था, तो अल्लाह पाक ने दोनों के हक में अपना फैसला तब्दील फरमाया कि मेरे नबी ने सच कहा, मेरे रहमत के 100 हिस्से किए, एक हिस्सा रहमत का दुनिया में उतारा, 99 हिस्से रहमत के अपने पास रखे और आज उसका जुहूर होगा। तो अल्लाह ताला ने इस दुनिया को बनाया तो इसमें अपनी रहमत भी नाजिल फरमाई है। यही वजह है कि अल्लाह ताला को अपनी मखलूक से बेपनाह हमदर्दी है। कुरान करीम में आता है कि अन्नहु मन कतल नफ्सम बिगैर नफ्सिन औ फसादिन फिल अर्ज फकअन्नमा कतल अन्नास जमीआ। अल्लाह पाक ने यह हुक्म नाजिल फरमाया कि इस दुनिया में जो शख्स नाहक किसी को कत्ल करे या जमीन में फसाद बर्पा करे, गोया उसने पूरी इंसानियत का कत्ल किया। वमन अहयाहा फकअन्नमा अहयन्नास जमीआ, और जो इस दुनिया में अल्लाह की मखलूक के साथ हमदर्दी खैरखाही का जज्बा करे और किसी की जान ना ले, किसी के माल से तारुज ना करे, किसी की इज्जत पर हाथ ना डाले, गोया उसने इंसानियत को बचाया और इंसानियत को उसने जिंदगी अता की। ये पूरी कायनात अल्लाह का कुंबा है, हर एक को अल्लाह ने इख्तियार दिया है तो वो जिस मजहब के साथ जिंदगी गुजारना चाहे गुजारे, हर एक को इख्तियार दिया है और इसी इख्तियार पर कल कयामत के दिन फैसला होगा। अल्लाह ने अपने लिए जो दीन पसंद किया है वो दीन इस्लाम है, और दीन इस्लाम के अलावा बहुत सारे मजाहिब इस दुनिया में पाए जाते हैं, लेकिन वो अल्लाह के नजदीक काबिल कबूल और पसंदीदा नहीं है। इस बात की वजाहत
قرآن کریم میں اللہ پاک نے کر دی ہے ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک پسندیدہ دین دین اسلام ہے. فرمایا وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، کہ جو شخص اسلام سے ہٹ کر کے کسی دوسرے دین کو اختیار کرے گا اور اس کے مطابق زندگی گزارے گا اور وہ چاہے گا کہ کل آنے والی زندگی آخرت کی زندگی میں اس کو نجات مل جائے، تو ایسا ہرگز ہرگز نہیں ہوگا. اللہ کے نزدیک ایک دین ہے دین اسلام، پسندیدہ دین ہے اللہ کے نزدیک. باقی تمام ادیان کے مطابق زندگی گزارنے والے اللہ کی رضا مندی حاصل نہیں کر سکتے. یہ اختیار اللہ نے سب کو دیا ہے. آج کوئی شخص اسلام میں آنا چاہے اس کے لیے راستہ کھلا ہے، اور کوئی اسلام سے نکل کر کے جانا چاہے اس کی مرضی کی بات ہے. اس دنیا میں کسی کو مجبور نہیں کیا گیا، لا اکراہ فی الدین، دین کے معاملے میں کسی کے ساتھ زور زبردستی نہیں ہے. یہ تو مرضی کا سودا ہے، مرضی کا سودا ہے. اب ظاہر بات ہے دین اسلام میں لوگوں کو بھلائیاں اچھائیاں نظر آتی ہیں، جو اس کو پڑھتے ہیں دیکھتے ہیں سمجھتے ہیں اور برتتے ہیں تو ان کو سمجھ میں آتا ہے کہ یہ دل لگتی بات بتانے والا مذہب ہے اور ایسے احکامات دیتا ہے جس پر عمل کرنا آسان ہے، اور ایسی عبادتیں ہمارے لیے تجویز کرتا ہے جن عبادتوں کو انجام دینے سے دل مطمئن ہوتا ہے، جن عبادات کو کرنے سے لوگوں پر اثرات پڑتے ہیں. اس میں کوئی عمل ایسا نہیں ہے کہ لوگ دیکھ کر کے حیرت کرے، ان کو ہنسی آئے، ان کو اچھا لگے یا ان کو برا لگے، ایسا نہیں. ہر عمل ہمارا ایسا ہے کہ وہ ہر ایک کو پسند آتا ہے. جیسے نماز ہے، ہماری عبادت کا یہ طریقہ ایسا بہترین اور عمدہ طریقہ ہے کہ آپ کہیں پر نماز پڑھو کوئی آپ کے کسی عمل پر اعتراض نہیں کرے گا، اور آپ کے پوری عبادت کا قیام کہو، رکوع کہو، سجدہ کہو، قعود کہو، کوئی ایک چیز بھی ایسی نہیں ہے، نماز کی عبادت کا ایک حصہ بھی ایسا نہیں ہے جو انسانی فطرت کے خلاف ہو یا کسی کو حیرت ہو کہ یہ کیا ہے، ایسا کچھ نہیں. بلکہ ہر عمل لوگوں کو اپنی طرف کھینچتا اور متوجہ کرتا ہے. لوگ کھڑے ہو کر کے ایک مسلمان کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہیں کہ عبادت کا یہ طریقہ کتنا اچھا طریقہ ہے. باقی دوسرے مذاہب کے اندر جو طریقے ہیں، ہم کسی مذہب کے تعلق سے کچھ کہنا نہیں چاہتے، لیکن ان کی عبادات کا طریقہ کیا ہے؟ قرآن کریم میں بتایا وما کان صلاتهم عند البيت الا مكاء وتصديا، ان کی عبادتوں کا طریقہ ناچنا ہے، چلانا ہے، تالی بجانا ہے، اس طرح کی ان کی عبادات ہیں. ہمیں اس پر کوئی تنقید یا تبصرہ نہیں کرنا ہے. ایک مثال ہے، آپ ہر ایک کی عبادت دیکھ سکتے ہو. تو اسلام میں جو خوبیاں عطا کی گئی ہیں اس کا بدل آپ کو پوری دنیا میں کہیں نہیں ملے گا. اللہ نے اس ایک دین کو پسند کیا ہے جو اس کی طرف سے آیا ہے، اس کا پسندیدہ دین ہے جو اس نے پیغمبروں کے ذریعے انسانوں کو عطا کیا ہے، اور اللہ اسی پر فیصلہ فرمائیں گے. تو دین ہر ایک کی اپنی مرضی کا سودا ہے. آج اسلام کی خوبیوں کو دیکھ کر کے اگر کوئی اسلام کی طرف آنا چاہتا ہے تو اسے روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے، روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اسلام کی طرف آنا آدمی کی مرضی کا سودا ہے، لیکن کچھ لوگ ہیں جو غلط طریقہ اختیار کرتے ہیں، خود بھی صحیح معنوں میں اچھے مسلمان نہیں ہیں، لیکن عشق و محبت میں یا تو ادھر لے آتے ہیں یا چلے جاتے ہیں، اور آج اسے لو جہاد کا نام دیا جا رہا ہے اور اس کو جو ہے فساد برپا کرنے کا ذریعہ بنا لیا گیا ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ ایسا ہوتا نہیں ہے،
होता है, लेकिन उसको जितना बढ़ा चढ़ा करके बताया जाता है ऐसा नहीं है, समाज इस बात को कबूल नहीं करता। ऐसा करने वालों का, लड़की लड़के का अपना फैसला होता है, उसके सरपरस्त कहो, उनका घराना कहो, उनका खानदान कहो, उनका समाज कहो, कोई उनके साथ नहीं होता, ये उनका अपना तनहा का फैसला होता है। और उसकी वजह से फिर इस्लाम को बदनाम करना, मुसलमानों को बदनाम करना, और फिर उनके कत्ल के दरपे होना, उनकी अमलाक को तबाह और बर्बाद करना, ये तरीका लोगों ने इख्तियार कर रखा है, ये इंसाफ के खिलाफ है। हम इस तरह के कामों की हिमायत नहीं करते, गलत बात है और गलत बात की कभी हिमायत नहीं करनी चाहिए, लेकिन इन जैसे चीजों को उन्वान बना करके अगर कोई जमीन में फसाद बर्पा करे और इंसानियत को नुकसान पहुंचाए तो ये इस्लामी उसूलों के खिलाफ है। अल्लाह पाक ने फरमाया कि ये सारी इंसानियत अल्लाह का कुंबा है, मन कतल नफ्सम बगैर नफ्सिन, अगर किसी ने किसी को नाहक कत्ल किया, औ फसादन फिल अर्ज, या जमीन में उसने फसाद बर्पा किया, फकअन्नमा कतल अन्नास जमीआ, तो गोया उसने पूरी इंसानियत को कत्ल किया, और अगर उसने इससे इंसानियत को बचाया तो गोया पूरी इंसानियत को उसने जिंदगी अता की। आज मुल्क के हालात कैसे हैं आपको पता है, हम एक मजहब के मुताबिक जिंदगी गुजारते हैं, हमारे मजहब ने खुशी के लिए हमें दो दिन अता किए, ईद और बकरीद का दिन, हम अपने मजहब के उसूलों पर ईद भी खुशियों के साथ मनाते हैं, बकरीद भी अल्लाह को राजी करने वाले आमाल के साथ हम गुजारते हैं, ये हमारे लिए खुशियों के दिन, ऐसे और मजाहिब में भी है। अभी बिरादराने वतन का त्यौहार चल रहा है रामनवमी, हमें उससे कोई तारुज नहीं, ये उनका अपना हक है और उनके मजहब के एतबार से उनकी खुशी का मौका है जिसमें कुछ इबादत भी शामिल है, हम इन जैसे कामों से कोई तारुज नहीं करते। कहते ना लकुम दीन हुकुम वली यदीन, तुमको तुम्हारा दीन मुबारक, हमारे लिए हमारा दीन भला, हमें उससे कोई तारुज नहीं, हम ना कहीं उसकी मुखालफत करते हैं और ना इन जैसे त्योहारों पर हम कोई तनकीद करते, ये उनकी खुशी का दिन है, मुबारक हो, अल्लाह उनकी खुशियों को दराज फरमाए। लेकिन जब इन जैसे त्योहारों पर फसादात होते हैं, जैसे औरंगाबाद में फसाद हुआ, पालदी में फसाद हुआ, बंगाल में फसाद हुआ, उड़ीसा में फसाद हुआ, हमारे महाराष्ट्र के अंदर बहुत सारे छोटे छोटे देहातों में कस्बों में हालात खराब हुए, तो त्योहार आने का यह मकसद नहीं होता कि अब आदमी अपनी खुशियों को आग लगाए और अपनी खुशियों को बर्बाद करे और फिर दंगा और फसाद हो। जाहिर बात है इससे आपका भी त्यौहार मुतासिर होता है और दूसरे लोगों को भी इससे नुकसान पहुंचता है। समझने की बात है, आपका त्यौहार है, आप खुशियों के साथ मनाइए, खुशियों के साथ मनाइए, खुशियां बांटिए, आपकी खुशियां बढ़ेंगी। कहते हैं खुशी बांटने से बढ़ती है और गम बांटने से घटता है, इसीलिए हमारे यहां अगर किसी का जानी माली नुकसान हो तो ताजियत की जाती है, पुरसा दिया जाता है, जाकर मुलाकात की जाती है, उसका गम हल्का करने की कोशिश की जाती है। गम बांटने से घटता है और खुशी बांटने से बढ़ती है। आपका त्यौहार है, आप खुशियां बांटिए, जैसे हमारा त्यौहार होता है हम खुशी बांटने की कोशिश करते हैं, शीर खुरमा बनाते हैं, बिरादराने वतन को भी हम बुलाते हैं, अपनी खुशियों में शरीक करते हैं, इसकी वजह से हमारी खुशियां बढ़ती है, तो खुशियां बांटने से बढ़ती है, आप भी खुशियां बांटिए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के एक जज को कहना पड़ा कि महाराष्ट्र के अंदर हालात जो खराब हो रहे हैं, यहां पर कई सौ भड़काऊ भाषण दिए गए और ये काम सियासत से जुड़ा हुआ है,
हमारे स्टेट के हालात कैसे हैं, आज बरसरे इक्तदार कौन कौन सी सियासी पार्टियां हैं, इक्तदार से महरूम कौन कौन सी सियासी पार्टियां हैं, आज उनकी तरफ से महाराष्ट्र में मुख्तलिफ मकामात पर भड़काऊ भाषण दिए गए और भड़काऊ भाषण की वजह से हालात खराब हो रहे हैं। जाहिर बात है नुकसान किसका होगा, नुकसान हमारा होगा। आग लगाने वाले थोड़े लोग होते हैं लेकिन इसका नुकसान दोनों समाज को होगा, जिनका त्यौहार है उनकी खुशियों को आग लग जाएगी और जिनको निशाना बनाया गया उनकी अमलाक तबाह हो बर्बाद हो जाएगी। हो सकता है किसी की जान भी चली जाए, कोई जख्मी होकर जिंदगी भर के लिए माजूर भी हो जाए। इसलिए समझने की बात है, हालात को संभालना, थोड़ा सा बर्दाश्त कर लेना, एक कदम पीछे हट जाना, ये हिकमत-ए-अमली है। हालात को हर हाल में साजगार रखने की कोशिश करना चाहिए। बिरादरान वतन का त्यौहार है, उनको खुशियां कैसे बढ़ेंगी हमें भी सोचना चाहिए। हम तो ये बात कहते हैं कि वो लोग जो मजहब के नाम पर दूर दराज इलाकों से पैदल चल करके आते हैं और हमारे शहर से गुजरते हैं, ऐसे लोगों का हमें इस्तकबाल करना चाहिए। उन्हें खाना खिलाना चाहिए, उन्हें पानी पिलाना चाहिए, उन्हें राहत के लिए आराम के लिए ठिकाना देना चाहिए। वजह उसकी यह है कि वो ये काम मजहब की बुनियाद पर कर रहे हैं। आपकी भी मजहबी जिम्मेदारी बनती है कि आप अच्छे अखलाक पेश करें। दुनिया में इस्लाम तलवार से कभी नहीं फैला, जोर जबरदस्ती से इस्लाम फैलाना हमारे मजहब के हुक्म के खिलाफ है। ला इकराह फिद्दीन, दीन के मामले में कोई जोर जबरदस्ती नहीं है, लेकिन हमारी मजहब की खसूसियात इंसानी हमदर्दी है, लोगों के साथ खैरखाही है, पैदल चल के आने वालों के लिए खाने पीने का इंतजाम है और उनके लिए ठिकाना मुहैया करना, ये हमारा अखलाक है। दुनिया इससे मुतासिर होती। हमारे इस हिंदुस्तान में इस्लाम कैसे आया, आप अगर तारीख उठा करके देखोगे तो अरब से मुसलमान तिजारत करने के लिए हिंदुस्तान में आए थे और केरला में हिंदुस्तान की सबसे पहली मस्जिद है, मैं देख के आया हूं। तिजारत करने के लिए आए थे, उनके तिजारत के ईमानदाराना उसूलों की वजह से लोग मुतासिर हुए और मुतासिर होने के बाद उन्होंने इस्लाम कबूल करना शुरू किया और आहिस्ता आहिस्ता इस्लाम इस देश के अंदर बढ़ता गया और आज 25 करोड़ से जायद की तादाद में हम मुसलमान यहां पर हैं। जंगें भी हुई लेकिन सब जंग के नाम पर जो लोग आए थे सब मिट गए। जंग करके जिन लोगों ने हिंदुस्तान के इलाकों पर कब्जा किया था वो सब मिट गए, लेकिन इस्लाम आज भी है और इंशाअल्लाह कयामत तक रहेगा। इसे कोई मिटा नहीं सकता, खत्म नहीं कर सकता। नफरत करने वाले और नफरत का माहौल बनाने वाले जितना कर रहे हैं इससे ज्यादा भी अगर कर लेंगे तो भी इस्लाम हिंदुस्तान से खत्म नहीं होगा। ये तो मर्जी का सौदा है। मेरे दिल में अगर ईमान है दुनिया की कोई ताकत उसे निकाल नहीं सकती। और जाहिर बात है आप अगर मारोगे तो कितनों को मारोगे, 25 करोड़ को थोड़ी मार सकते आप। दो चार जाने जाती है तो पूरा शोर मच जाता है, 25 करोड़ लोग को कैसे खत्म करेंगे आप। इसलिए आज जो नफरत का माहौल बनाया जा रहा है उसके खिलाफ मोहब्बत का माहौल बनाना हमारी जिम्मेदारी है, हमारी जिम्मेदारी है। पिछले दिनों जो गढ़ की यात्रा में लोग जा रहे थे, कुछ लोगों ने उनके मजहबी इन जैसे मामलात में खुद दखल अंदाजी की होगी। शहर के बाशूर समझदार लोग आगे बढ़े
और आगे बढ़ करके उसे मिटाने और खत्म करने की कोशिश की। बाद में ऐसा बताया गया कि जो लोग आए थे, आ रहे थे, उन लोगों की तरफ से इस्लाम और मुस्लिम मुखालिफ नारे लगाए जा रहे थे, जिसकी वजह से मुतासिर होकर के रिएक्शन में हमारे नौजवानों ने कुछ काम किया था। इससे इनकार नहीं किया जा सकता, लेकिन हमारी जिम्मेदारी है कि बुराई का जवाब बुराई से नहीं देना है, नफरत का जवाब नफरत से नहीं मोहब्बत से देना है। और ये जो अखलाक होते हैं और हमदर्दी होती है, बहरहाल असर अंदाज होती। आप एक जानवर के साथ भी अगर हमदर्दी करोगे, उसकी नजर में आपको मोहब्बत के एहसास नजर आएंगे। आप जानवर प्यासा हो पानी पिला दो, भूखा है उसे खिला दो, उसके बदन पर मोहब्बत से हाथ फेर दो, उसका रवैया बदल जाता है। इसलिए नफरत का जवाब नफरत नहीं है, नफरत का जवाब हमें मोहब्बत से देना है। नफरत करने वाले शर्मिंदा हो जाते हैं कि हम इन्हें गाली दे रहे हैं, हम इनको बुरा बोल रहे हैं, इनके धर्म और मजहब को बुरा बोल रहे हैं, और ये हमें पानी पिला रहे हैं, ये हमें खाना खिला रहे हैं, ये हमारे लिए ठिकाने और थोड़ी देर के लिए राहत का इंतजाम कर रहे हैं। ये चीज बहरहाल असरअंदाज होती है, और जो आदमी इसकी लपेट में आता है जिंदगी भर के लिए उसकी सोच बदल जाती। वो कहता है कि नहीं, ये गलत हो रहा है, मुसलमान कुछ होंगे थोड़े बहुत जिनसे हमको तकलीफ है, लेकिन मुसलमानों में अक्सरियत ऐसे लोगों की है जिनसे हमको कोई तकलीफ नहीं। और यही बात हम भी कहते हैं कि हिंदू समाज के अंदर कुछ लोग हैं जो माहौल खराब करना चाहते हैं, वरना अक्सरियत अमन पसंद है। अक्सरियत ये चाहती है कि किसी किस्म का दंगा, किसी किस्म का फसाद ना हो। इसलिए अक्सरियत को देख करके आदमी को फैसला करना चाहिए। चंद शर पसंदों की वजह से अगर हालात खराब होते हैं तो उनको समझाना, उनको रोकना हमारी भी जिम्मेदारी है, और हमारे सामने जिम्मेदारों की भी जिम्मेदारी है कि वो इन जैसे इस्लाम और मुस्लिम मुखालिफ नारों से अपने लोगों को रोके। रमजान का मुबारक महीना है, और इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर अल्लाह पाक ने जकात का फरीजा आयद किया है। जब से दुनिया बनी है, इब्तिदाए आफरीनिश से लेकर के आज तक और कयामत तक अमीरी और गरीबी रहेगी, अमीरी और गरीबी रहेगी। ये कुदरत का एक निजाम है। वजअलना बाज़कुम लिबादिन सुखरिया, अल्लाह ने इस दुनिया का निजाम ही ऐसा बनाया है कि अल्लाह ने किसी को मालदार बनाया, किसी को गरीब बनाया। मालदार की मालदारी भी गरीबों के बगैर उनकी जिंदगी नहीं गुजार सकती। ठीक है, बहुत मालदार है, बहुत पैसा है, लेकिन अगर गरीब आदमी ना हो तो कौन उसके यहाँ ड्राइवरी करेगा, कौन उसके यहाँ वॉचमैनी का काम करेगा, कौन उसके यहाँ किचन संभालेगा, कौन उसके यहाँ साफ सफाई करेगा, कौन उसके गार्डन की देखभाल करेगा। जाहिर बात है, गरीब होगा तो उसे अपनी उसकी गुर्बत ये काम करवाए। ये दुनिया का निजाम है, अल्लाह ने बनाया है और इसी तरह चलेगा। सब मालदार हो जाएंगे, लोग परेशान हो जाएंगे। सब गरीब हो जाएंगे, लोग परेशान हो जाएंगे। अल्लाह ने दुनिया का यह निजाम बनाया है और इसी तरह रहेगा। गरीबी खत्म करने के लिए दुनिया भर के लोग जमा हो करके कोशिश करते हैं कि गुर्बत का खात्मा हो, लेकिन वो फितरत के खिलाफ है, फितरत के खिलाफ है। इसलिए कभी भी वो कामयाब नहीं हुए। जितने फैसले और जितने फलसफे गरीबी को खत्म करने के लिए बाहमी तौर पर मशवरा करके तय किए जाते हैं, आज तक सबको नाकामी का मुंह देखना पड़ा। लेकिन एक गरीब की कुल्फत दूर हो जाए और एक गरीब गुर्बत में रह करके भी आपकी खुशियों में शरीक हो जाए, उसके लिए इस्लाम ने जकात का एक निजाम बनाया। और जकात देने से माल कम नहीं होता,
पिछले हफ्ता मैंने ये बात कही थी कि अल्लाह पाक ने जो जकात का फरीजा हम पर आयद किया है, इस पर अल्लाह का वादा है कि जो कुछ तुम खर्च करोगे अल्लाह बरकतों के साथ तुम्हें अता करेगा, वापस करेगा। वमा अनफक्तुम मिन शैइन फहुवा युखलिफु, जो कुछ तुम खर्च करोगे अल्लाह तुम्हें उसका बदल देगा, ये अल्लाह का वादा है। और हुजूर ने फरमाया सदका देने से माल कम नहीं होता, जकात देने से माल कम नहीं होता। हमें ऐसा दिखता है कि कम हो रहा है, लेकिन अल्लाह उसके रसूल की बात बिल्कुल बरहक है। हमें इस पर यकीन रखना चाहिए, भरोसा रखना चाहिए कि देने से, सदके के नाम पर, जकात के नाम पर देने से माल कम नहीं होता। और अकली तौर पर भी मैंने कुरान करीम की एक आयत की तशरीह की थी कि एक दाना जमीन में डाला जाता है 700 दाने अल्लाह पाक देता है। अगर ये एक दाना आप नहीं डालते तो आपको बढ़ करके मिलता, इसलिए देने से कम नहीं होता, देने से कम नहीं होता। अल्लाह के रास्ते में खर्च करने से आदमी को पीछे नहीं हटना चाहिए, ये अल्लाह का फरीजा है और हमारे लिए इबादत है। और इन सदकात और खैरात के जरिए से बलाएं, मुसीबतें, वबाएं अल्लाह दूर करता है, परेशानियां खत्म करता है, गुर्बत और तंगदस्ती का खात्मा होता है। खुश दिली के साथ देना चाहिए, खुश दिली के साथ, और इस यकीन और भरोसे के साथ देना चाहिए कि हम दे रहे हैं, अल्लाह का वादा है, अल्लाह इसे बरकतों के साथ वापस करेगा। जो हम दे रहे हैं इससे ना मालूम कितना गुना बढ़ा करके अल्लाह हमें देगा। रोजाना अल्लाह पाक की तरफ से फरिश्ता ऐलान करता है, दुआ करता है कि अल्लाह खर्च करने वाले को उसका बदल अता फरमा, और एक बद्दुआ देता है कि अल्लाह गिन गिन कर जमा करके रोक कर रखने वाले को हलाक और बर्बाद कर दे। रोजाना का ये मामूल है, अल्लाह पाक की तरफ से इस निजाम का एक हिस्सा है। हमारे शहर में एक मदरसा है लड़कियों का, जामियतुस सालिहात। अप्रैल 1968 में हमारे यहां बुजुर्ग उलमाए किराम मौलाना मोहम्मद उस्मान साहब, मौलाना अब्दुल हक साहब, मौलाना मोहम्मद इलियास साहब, मौलाना मोहम्मद अयूब साहब और इनके रुफका ने लड़कियों की दीनी तालीम के लिए एक दरसगाह की बुनियाद डाली थी, और हिंदुस्तान की पहली दीनी दरसगाह लड़कियों के लिए हमारे शहर में वजूद में आई थी। और इस्लाम का हुक्म है कि दीन का इल्म हासिल करो, ये हुक्म मर्दों के लिए भी है, औरतों के लिए भी है। औरतों के लिए कोई दरसगाह नहीं थी, एक जमाना था 35-40 मुल्कों की लड़कियां हमारे शहर में पढ़ती थी, यहां से पढ़ करके गई, दुनिया भर में लड़कियों के दीनी तालीम के इदारे चल रहे हैं। ये मालेगांव की देन है और उन उलमाए किराम की जिन्होंने ये इदारा कायम किया था, दुनिया से चले गए, लेकिन रोजाना ना मालूम कितनी नेकियां उनके नामे अमाल में जमा हो रही होंगी। आज वो अपनी कब्रों में आराम से, 1968 में ये इदारा कायम हुआ था, उस वक्त से लेकर आज तक तसलसुल के साथ मुस्लिम बच्चियों को हाफिज कुरान बनाना, उन्हें आलिमा बनाना, उनकी तरबियत करना, ये फरीजा ये इदारा अंजाम दे रहा है। और अल्हम्दुलिल्लाह आज भी मुल्क भर की 1000 बच्चियां वहां पढ़ रही, 1000 बच्चियां, जिसका सालाना खर्च 1,20,00,000 रुपया है। और अल्हम्दुलिल्लाह मुखय्यरीन शहर के जरिए, बैरून शहर के जरिए इदारे का ये खर्च पूरा होता है। लेकिन हमारा शहर है और हमारे शहर का ये इदारा है जिसकी वजह से हमारे शहर का नाम दुनिया में, दुनिया भर में पाया जाता है। इस इदारे का ताउन करना हमारी जिम्मेदारी है। मस्जिद के जिम्मेदारों ने अल्हम्दुलिल्लाह एक अच्छा फैसला लिया
کہ مہینے میں ایک ہفتہ اپنے شہر کے کسی معروف ادارے کے لیے چندہ ہونا چاہیے. آج کا یہ دن جمعہ کا یہ چندہ مسجد کا اپنا چندہ نہیں ہوگا, اسے روک کر کے جامعۃ الصالحات کا تعاون ہو جائے, اس کے لیے یہ ہفتہ رکھا گیا ہے, یہ دن رکھا گیا ہے. آپ سے گزارش ہے کہ جامعۃ الصالحات کا بھرپور تعاون فرمائے. جن کو ہم نہیں جانتے ان کو زکات کی رقم ہم دے دیتے ہیں, پتہ نہیں زکات کی رقم مصرف تک پہنچتی ہے نہیں پہنچتی ہے. اپنا شہر ہے, اپنے شہر کے یہ ادارے ہیں اور ہمارے دیکھے بھالے ہیں, اس لیے اپنے اداروں کا تعاون کرنا ہماری ذمہ داری ہے. جامعۃ الصالحات کی طرف سے ذمہ داران آئے ہیں, وہ دروازوں پر نماز کے بعد آپ کے تعاون کے منتظر ہوں گے. آپ بڑھ چڑھ کر کے حصہ لیں, زکات صدقات عطیات کے ذریعے اس ادارے کا تعاون کریں. یہ انسانی ہمدردی بھی ہے, فریضے کی ادائیگی بھی ہے, اور رمضان المبارک میں جو مال خرچ کیا جاتا ہے عام دنوں کے خرچے کے مقابلے میں اللہ اس کے اجر و ثواب کو 70 گنا بڑھا دیتا ہے. اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ ادارے کا بھرپور تعاون فرمائیں, اور نفرت کا یہ ماحول جو پیدا بنایا جا رہا ہے اس کو بدلنے کے لیے محبت کا پیغام اور محبت کی بات ہماری طرف سے ہونی چاہیے. آج جو اختلاف پیدا کر کے انتشار پیدا کر کے بانٹو لڑاؤ اور حکومت کرو, یہ پالیسی لوگوں کے سامنے ہے, ہماری طرف سے اتحاد ہونا چاہیے, مل جل کر کے ایک دوسروں کے خوشیوں میں اور ایک دوسروں کے دکھ اور تکلیف میں آدمی کو شرکت کرنی چاہیے. ہم مسلمان ہیں, اپنے مذہب کا پیغام اپنے مذہب کی تعلیم عام ہونی چاہیے, اس کے لیے ہماری بھی ذمہ داری بنتی ہے. اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.